आज हमारे बर्ड्स को डे 12 है और जैसे कि पिछली वीडियो में जब हमारा बर्ड 6 दिन का हुआ था तो एक प्रॉब्लम आ गई थी और वो थी साउंड की। उसी के साथ IBT के सिम्टम्स भी थे। खैर 6 दिन लगे इस ट्रीटमेंट को करते हुए और उस रब की रजा से अब हमारा बर्ड्स बिल्कुल ठीक है और मोर्टेलिटी भी 2 दिन से सिर्फ 2 की ही हुई है। तो ऐसा मुमकिन है सिर्फ बेहतर मेडिसिन से और बर्ड्स की देखभाल से, और ये डिपेंड करता है कि हम कितनी कोशिश करते हैं अपने बर्ड्स को समझने की, क्योंकि ऐसी बीमारियां तो पोल्ट्री फार्म का हिस्सा होती हैं। बस ज़रूरत है सही दवाई की ताकि बर्ड्स का वक्त रहते सही इलाज किया जा सके।